तेरी आवाज की वो नरमी आज भी मेरे कानों में ऐसे गूंजती है, जैसे किसी सूफी महफिल में धीमे सुरों में बजती हुई कव्वाली, जो दिल को सुकून भी देती है और आँखों को खामोशी से भर भी देती है। मैंने खुद को तेरी मोहब्बत में इस कदर खो दिया था कि अब जब खुद को ढूंढने निकलता हूँ तो हर रास्ता मुझे तेरी यादों की उसी वीरान गली में ले जाकर छोड़ देता है। तेरे बिना ये दुनिया अब किसी उजड़े हुए शहर जैसी लगती है, जहां हर मोड़ पर तन्हाई खड़ी मिलती है और हर रास्ता किसी अधूरी कहानी की तरफ चला जाता है। मैंने खुदा से कई बार पूछा कि आखिर मोहब्बत इतनी दर्दनाक क्यों होती है, क्यों हर सच्चा दिल किसी न किसी मोड़ पर टूट जाता है, पर जवाब में हमेशा सिर्फ खामोशी ही मेरे हिस्से आई। अब मैं हर रात अपनी तन्हाई के साथ बैठकर तेरी यादों से बातें करता हूँ, जैसे कोई बूढ़ा फकीर अपनी झोली में अधूरी दुआएं लेकर दरगाह के बाहर बैठा हो, और हर गुजरते पल के साथ उसकी उम्मीद थोड़ी और कम होती जा रही हो। मेरी आंखों में तेरी तस्वीर अभी उसी तरह जिंदा है, जैसे बुझते हुए चिराग की आखिरी लौ, जो हर हवा के झोंके के साथ कांपती है, लेकिन बुझने से पहले आखिरी बार चमकती जरूर है। तेरे बिना हर खुशी अधूरी लगती है, हर मुस्कान के पीछे एक गहरा दर्द छुपा होता है, और हर दर्द के पीछे सिर्फ तेरा नाम लिखा दिखाई देता है। मैंने तुझे भुलाने की लाख कोशिशें की, पर हर कोशिश ने तेरी यादों को और भी ज्यादा गहरा कर दिया, जैसे कोई जख्म जिसे जितना छुपाओ वो उतना ही ज्यादा दर्द देने लगता है। तेरी यादों का ये बोझ अब मेरी आदत बन चुका है, जैसे कोई कैदी अपनी जंजीरों को ही अपना मुकद्दर मान ले, क्योंकि उसे पता होता है कि आजादी अब उसकी किस्मत में नहीं है। अगर कभी तुझे मेरी याद आए तो ये मत सोचना कि मैं तुझसे नाराज हूँ, बस इतना समझ लेना कि मैंने तुझे अपनी हर दुआ में शामिल किया था। ये मोहब्बत कोई आम एहसास नहीं थी, ये एक ऐसी इबादत थी जिसमें मैंने खुद को पूरी तरह मिटा दिया, और जब होश आया तो मेरे हिस्से सिर्फ तन्हाई और खालीपन बचा था। अब मैं एक ऐसी खामोशी बन चुका हूँ जिसे कोई सुन नहीं सकता, एक ऐसा दर्द बन चुका हूँ जिसे कोई समझ नहीं सकता, और एक ऐसी कहानी बन चुका हूँ जिसका कोई मुकम्मल अंत नहीं है। मेरी रूह अब इस इंतजार से थक चुकी है, हर दुआ अधूरी लगती है और हर ख्वाब मेरी आंखों
के सामने टूटकर बिखर जाता है। जाने के बाद जब मैंने खुद को आईने में देखा, तो वहां एक ऐसा चेहरा नजर आया जो खुद से भी अजनबी हो चुका था, जिसकी आंखों में सिर्फ दर्द, तन्हाई और अधूरी मोहब्बत का धुंधला सा साया था। मैंने अपने हर ख्वाब को तेरे नाम कर दिया था, पर तूने उन ख्वाबों को अधूरा छोड़ दिया, जैसे कोई किताब बीच में ही बंद कर दी गई हो और उसकी कहानी कभी पूरी ना हुई हो। अब मैं उसी अधूरी किताब का एक पन्ना बन चुका हूँ, जिसके हर लफ्ज में दर्द है, हर दर्द में सिर्फ तेरी यादों का जिक्र है। मेरी रूह की ये पुकार शायद कभी तुझ तक न पहुंचे, पर यह एहसास हमेशा जिंदा रहेगा, और यही मेरी मोहब्बत की आखिरी निशानी बनकर रह जाएगा। अगर कभी तू लौट कर आए तो शायद मैं वही ना रहूं जो पहले था, क्योंकि इस दर्द ने मुझे अंदर से पूरी तरह बदल दिया है। अब मैं खुद से भी दूर हो चुका हूं और तुझसे भी। बस एक खालीपन है जो हर पल मेरे साथ चलता रहता है। ये सफर अब खत्म नहीं होता, ये दर्द अब कम नहीं होता, और ये मोहब्बत अब कभी भुलाई नहीं जाती। हर रात मैं खुद से यही सवाल करता हूँ कि आखिर मेरी गलती क्या थी, और हर बार जवाब में सिर्फ एक लंबी खामोशी ही सुनाई देती है। और जब कभी ये सांसें थम जाएंगी और ये आवाज हमेशा के लिए खामोश हो जाएगी, तब भी मेरी रूह तेरे नाम की इबादत करती रहेगी, जैसे कोई अधूरी दुआ जो वक्त के खत्म हो जाने के बाद भी फिजाओं में गूंजती रहती है। मैं उसी तरह महफूज है, जैसे किसी पुराने दरगाह की दीवारों पर लिखी हुई सदियों पुरानी दुआएं, जो वक्त गुजर जाने के बाद भी मिटती नहीं बल्कि और गहरी होती चली जाती है। तेरी आवाज की वो नरमी आज भी मेरे कानों में ऐसे गूंजती है, जैसे किसी सूफी महफिल में धीमे सुरों में बजती हुई कव्वाली, जो दिल को सुकून भी देती है और आंखों को खामोशी से भर भी देती है। मैंने खुद को तेरी मोहब्बत में इस कदर खो दिया था कि अब जब खुद को ढूंढने निकलता हूँ तो हर रास्ता मुझे तेरी यादों की उसी वीरान गली में ले जाकर छोड़ देता है। तेरे बिना ये दुनिया अब किसी उजड़े हुए शहर जैसी लगती है, जहां हर रास्ता अधूरा है, हर मोड़ खामोश है और हर खामोशी में सिर्फ तेरा नाम गूंजता रहता है।
मैंने खुदा से कई बार पूछा कि आखिर मोहब्बत इतनी दर्दनाक क्यों होती है, क्यों हर सच्चा दिल किसी ना किसी मोड़ पर टूट जाता है। पर जवाब में हमेशा सिर्फ खामोशी ही मेरे हिस्से आई। अब मैं हर रात अपनी तन्हाई के साथ बैठकर तेरी यादों से बातें करता हूँ, जैसे कोई बूढ़ा फकीर अपनी झोली में अधूरी दुआएं लेकर दरगाह के बाहर बैठा हो, और हर गुजरते पल के साथ उसकी उम्मीद थोड़ी और कम होती जा रही हो। मेरी आंखों में तेरी तस्वीर आज भी उसी तरह जिंदा है, जैसे बुझते हुए चिराग की आखिरी लो, जो हर हवा के झोंके के साथ कांपती है, लेकिन बुझने से पहले आखिरी बार चमकती जरूर है। तेरे बिना हर खुशी अधूरी लगती है, हर मुस्कान के पीछे एक गहरा दर्द छुपा होता है, और हर दर्द के पीछे सिर्फ तेरा नाम लिखा दिखाई देता है। मैंने तुझे भुलाने की लाख कोशिशें की, पर हर कोशिश ने तेरी यादों को और भी ज्यादा गहरा कर दिया। जैसे कोई जख्म जिसे जितना छुपा हो वो उतना ही ज्यादा दर्द देने लगता है। तेरी यादों का ये बोझ अब मेरी आदत बन चुका है, जैसे कोई कैदी अपनी जंजीरों को ही अपना मुकद्दर मान दे, क्योंकि उसे पता होता है कि आजादी अब उसकी किस्मत में नहीं है। अगर कभी तुझे मेरी याद आए तो ये मत सोचना कि मैं तुझसे नाराज हूँ, बस इतना समझ लेना कि मैंने तुझे अपनी हर दुआ में शामिल किया था। ये मोहब्बत कोई आम एहसास नहीं थी, ये एक ऐसी इबादत थी जिसमें मैंने खुद को पूरी तरह मिटा दिया, और जब होश आया तो मेरे हिस्से सिर्फ तन्हाई और खालीपन बचा था। अब मैं एक ऐसी खामोशी बन चुका हूँ जिसे कोई सुन नहीं सकता, एक ऐसा दर्द बन चुका हूँ जिसे कोई समझ नहीं सकता, और एक ऐसी कहानी बन चुका हूँ जिसका कोई मुकम्मल अंत नहीं है। मेरी रूह अब इस इंतजार से थक चुकी है, हर दुआ अधूरी लगती है, और हर ख्वाब मेरी आंखों के सामने